दोस्तों, नन्ही बिल्ली अपने भाई के साथ स्कूल जा रही होती है। तभी उसका पैर एक गड्ढे में फंस जाता है। नन्ही बिल्ली का भाई बहुत कोशिश करता है, लेकिन वह उसे निकाल नहीं पाता। तब वह पुलिस को कॉल करता है और एक बड़ी क्रेन मशीन बुलवाता है। मशीन की मदद से नन्ही बिल्ली को सुरक्षित निकाल लिया जाता है। इसके बाद दोनों गले लग जाते हैं। दोस्तों, अगर आप भी अपने भाई या बहन से प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।